DSSS की तैयारी कर रहे हैं और टाइपिंग की प्रैक्टिस में लगे हुए हैं और साथ में आप पेज से टाइपिंग कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। हमारे जो सेंटर पे हमने बच्चों से पेज से टाइपिंग करवा रहे हैं ऐसे, तो इनकी बताते हैं कि भाई इनकी स्पीड कितनी आ रही है यहाँ पे। देखिए दोस्तों, इनकी जो स्पीड आ रही है यहाँ पे, इन्होंने पहले एरर कितनी की वो देख लो, 2 एरर की है टोटल इन्होंने, और इनकी पेनल्टी लगी है 4 की, क्योंकि यहाँ पे डबल की पेनल्टी लगती है हमेशा, और यहाँ पे जो एरर परसेंटेज है 0.68 का है इनका, ठीक है। टोटल स्पीड देखी जाए दोस्तों इनकी, तो यहाँ पे देखेंगे हम कि की स्ट्रोक इनकी 2071 है, तो इनकी 41.44 की स्पीड बैठ गई है, और ग्रॉस इनकी ये थी, ठीक है। और यहाँ पे 99.03 की इनकी एक्यूरेसी है, ठीक है। और यहाँ पे जो इनकी नेट स्पीड बैठी है 41.02 की बैठी है। हालांकि DSSS में 35 की स्पीड पे आराम से क्वालिफाई हो जाते हैं आप लोग, ठीक है। तो ये देखिए दोस्तों, और इनको हमने पेज से टाइपिंग करवा रहे हैं, ठीक है। तो प्रॉपर पेज से कर रहे हैं और इनके आज का स्कोर है, ठीक है। तो भैया ये बताइए, ये स्पीड जो आप लेके आ रहे हो, इसमें कितने दिन लग गए आपको टाइपिंग करते हाँ, मुझे लगभग 1 मंथ हो गया पेज से टाइपिंग करते हुए। हुए? तो जब जब मैं आया था, जब मेरे से पेज से बिल्कुल टाइपिंग नहीं होती थी। हम्म, और एक्यूरेसी भी मेरी नहीं बैठ रही थी सही। हम्म, अभी पिछले 1 मंथ में ये पूरा इम्प्रूवमेंट हुआ है। अच्छा। तो आप उन बच्चों से क्या कहना चाहोगे जो DSSS की टाइपिंग कर रहे हैं और पेज से टाइपिंग करना चाहते हैं? तो क्या सलाह दोगे कि भाई उनकी टाइपिंग अच्छी हो जाए, एक्यूरेसी भी सही हो जाए और वो टाइपिंग में पास भी हो जाए? पेज से टाइपिंग करने का तो यही है, आप थोड़ा लाइन मिसिंग पे ध्यान दो, लाइन मिस ना हो और पेज का जो पोजीशन है रखने का वो थोड़ा सही रहे।